अमेरिका के न्यू मेक्सिको से एक अजीब आवाज़ जिसे हम टाओस हम भी कहते हैं। टाओस टाउन में लोग 1990 से एक लो फ्रीक्वेंसी हमिंग साउंड सुनते आ रहे हैं, जैसे कोई इंजन डोर से कंटिन्यूसली चल रहा हो। लेकिन मिस्ट्री ये है, ये साउंड सिर्फ 2% लोगों को ही सुनाई देती है। साइंटिस्ट ने मैपिंग, फ्रीक्वेंसी टेस्टिंग सब ट्राई किया, लेकिन कोई सोर्स नहीं मिला। ना इंडस्ट्री, ना मशीनरी, ना नेचुरल एक्टिविटी। कुछ लोग कहते हैं ये अर्थ की वाइब्रेशन है, कुछ बोलते हैं सीक्रेट अंडरग्राउंड टनल्स, कुछ कॉन्स्पिरेसी थ्योरी कहते हैं ये गवर्नमेंट का फ्रीक्वेंसी एक्सपेरिमेंट है। और मोस्ट शॉकिंग बात यह है, जब साउंड प्रूफ रूम्स, नॉइस कैंसल्ड इक्विपमेंट्स यूज़ किया गया तो जिन लोगों को हम सुनाई देते हैं उन्हें वहाँ भी साउंड फील हुआ। मतलब सोर्स एक्सटर्नल नहीं, शायद इंटरनल या साइकोलॉजिकल है। पर आज तक टाउस हम का रियल कॉज अननोन है। आवाज़ एग्जिस्ट करती है पर कोई मशीन, कोई वाइब्रेशन, कोई सोर्स नहीं मिलता। दुनिया का वन ऑफ द स्ट्रेंजेस्ट मिस्ट्री।